बिना टाइम को वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। गाइज, ये जो वीडियो होने वाला है ना अबाउट बेस्ट रेफ्रिजरेटर अंडर 25,000 रुपीज, ये वन ऑफ द बेस्ट वीडियो होने वाला है। इस वीडियो को देखने के बाद ना आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से एकदम बेस्ट रेफ्रिजरेटर चुन पाएंगे। और हाँ, मैं आपको एक स्पेशल डिस्काउंट भी दिलाऊंगा, सो बने रहिए इस वीडियो में। सबसे पहले मैं आपके फायदे की बात कर लेता हूँ, यानी कि डिस्काउंट के बारे में बात कर लेता हूँ। इस वीडियो में मैं जो रेफ्रिजरेटर आपको रिकमेंड करूंगा ना, उन सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप अपना परचेस वहां से फुलफिल करते हैं ना, तब आपको एक्स्ट्रा कैशबैक मिलेगा अप टू 1,000 रुपीज टेकबेरी के तरफ से। जी हाँ, और इसका प्रोसेस बहुत सिंपल है, अभी समझाता हूँ। फर्स्ट स्टेप जो कि मैंने आपको बोला कि आपको अपना जो परचेस है ना वो फुलफिल करना है बस मेरे दिए हुए लिंक से ही, ठीक है ना। उसके बाद जब आप प्रोडक्ट खरीद लेंगे ना, उसके बाद आपको कांटेक्ट करना है इस व्हाट्सएप नंबर पे और लिखना है जो आप प्रोडक्ट लिए हैं, ठीक है ना। उसके बाद मैं आपसे क्विक चैट करके आपको एक्स्ट्रा कैशबैक भेज दूंगा। और एक बात, सपोज आपका फेवरेट रेफ्रिजरेटर जो आपको पसंद है वो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में नहीं दिया है, ठीक है ना, आपको कोई और पसंद है तो तब भी आपको कैशबैक चाहिए, उसके लिए आप टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है ना। आपको बस उस रेफ्रिजरेटर का पूरा नाम कमेंट सेक्शन में लिख देना है। उसके बाद मैं एक स्पेशल लिंक दूंगा जिससे कि आप तब भी कैशबैक ऑफर का मजा उठा सकते हैं। एंजॉय कीजिए कैशबैक ऑफर को। सबसे पहले मैं आपको कुछ बाइंग गाइड्स एंड इंपॉर्टेंट पॉइंट समझा देता हूँ, जिससे कि आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से एकदम बेस्ट रेफ्रिजरेटर चुन पाएंगे। और हाँ, जिनको ये बाइंग गाइड नहीं देखना है तो वो इस पार्ट को स्किप कर सकते हैं, लेकिन ये पार्ट अगर देखिएगा तो आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से बेस्ट रेफ्रिजरेटर चुन पाइएगा। पहला है कंप्रेसर। रेफ्रिजरेटर में ना दो तरह के कंप्रेसर होते हैं, एक होता है इन्वर्टर कंप्रेसर और दूसरा होता है नॉन इन्वर्टर कंप्रेसर। आपको कौन सा लेना चाहिए? देखिए, अगर आप अपने घर में नॉर्मली यूज करने वाले हैं तो इन्वर्टर कंप्रेसर वाला रेफ्रिजरेटर बहुत सही है, ठीक है ना। और वही अगर आप कमर्शियल यूज के लिए अगर लेना चाहते हैं रेफ्रिजरेटर तो उसके लिए नॉन इन्वर्टर वाला रेफ्रिजरेटर ज्यादा अच्छा रहता है। गाइज, अगर आपको एकदम डिटेल में जाके रेफ्रिजरेटर का बाइंग गाइड देखना है ना, तो उस पर मैंने एक अलग डेडिकेटेड वीडियो बनाया है, उससे आप देख लीजिएगा ना, तो रेफ्रिजरेटर के बारे में आपको और बहुत नॉलेज हो जाएगा। इसमें भी मैं थोड़ा बाइंग गाइड आपको समझा दूंगा जिससे कि आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से रेफ्रिजरेटर चुन लेंगे, लेकिन उससे देख लीजिएगा ना तो आप कहीं भी धोखा नहीं खाइएगा, एकदम बेस्ट रेफ्रिजरेटर चुन पाइएगा। आपको कितने कैपेसिटी का रेफ्रिजरेटर लेना चाहिए तो चलिए अभी बताता हूँ। अगर आप कपल हैं तो 150 लीटर से 230 लीटर, 3 से 5 लोग हैं तो 230 लीटर से लेकर 350 लीटर तक, 6 से 7 लोग हैं तो 350 लीटर से लेकर 450 लीटर तक का रेफ्रिजरेटर सही रहेगा। और एक बात, ये जो मैंने बताया ना कैपेसिटी की, इतना आदमी को इतना दरकार है, ये मैंने एक एवरेज बताया है। सपोज आप भले कपल है लेकिन आपको कुकिंग बहुत पसंद है, आप लोग फ्रिज में सामान बहुत रखते हैं, तब आपका रिक्वायरमेंट ज़्यादा है तो उसके हिसाब से भी आपको चूज करना है कैपेसिटी। मार्केटिंग ट्रिक अलर्ट। कंपनीज ना कुछ छोटे से फीचर्स को ना एकदम बढ़ा चढ़ा के बताते हैं ताकि वो आपको अट्रैक्ट कर सके, बट आपको उन सब के चक्कर में नहीं पड़ना है। आपको एक्चुअली में देखना है कि वो रेफ्रिजरेटर अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं, उसका बिल्ड क्वालिटी कैसा है, लॉन्ग टर्म में उसका परफॉर्मेंस कैसा है, ये मेन चीज़ है, ना कि फालतू के मार्केटिंग ट्रिक्स। लेकिन आपको एकदम टेंशन नहीं लेना है, मैंने एकदम वीडियो में सब कुछ क्लियर कट आपको बता दूंगा, क्या मार्केटिंग है, क्या असली फीचर्स है, ठीक है ना। बने रहिए। गाइज, 25,000 के बजट रेंज में जो रेफ्रिजरेटर आते हैं ना, उसमें ज़्यादातर 2 स्टार या फिर 3 स्टार के रेफ्रिजरेटर होते हैं। तो आप बोलेंगे 3 स्टार ही लेना सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगा, बट एक्चुअली प्रैक्टिकल लाइफ में देखें ना तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। आपको हर साल का बस जो है ना 500 रुपया 600 रुपया डिफरेंस रहेगा। वह जो 3 स्टार है वो थोड़ा 500-600 रुपया कम खाएगा, और जो 2 स्टार है वो 500-600 रुपया ज़्यादा खाएगा, तो उतना आप इग्नोर कर सकते हैं। अब सारे पॉइंट्स होते हैं खत्म। अब मैं आपको बताता हूँ बेस्ट रेफ्रिजरेटर इन 2025 अंडर 25,000 रुपीज। गाइज, जो सबसे अच्छा रेफ्रिजरेटर रहेगा ना उसे मैं सबसे पहले बताऊंगा, क्योंकि इंपॉर्टेंट बातें पहले कर लेनी चाहिए। फर्स्ट नंबर पे आता है LG का रेफ्रिजरेटर। 3 स्टार इसका रेटिंग है, कैपेसिटी है इसका 242 लीटर, जिसमें फ्रीजर का कैपेसिटी है 63 लीटर एंड फ्रिज का कैपेसिटी है 179 लीटर। इसका पर ईयर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है 232 यूनिट। तो आप सोच रहे होंगे कि ये एक साल में बस 232 यूनिट ही खाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है, ठीक है।
ये जो 232 यूनिट है ना, ये एक एवरेज दिया हुआ है। ये पूरा डिपेंड करता है आपके यूसेज पे। अगर आप बहुत ज़्यादा यूज कीजिएगा तो बिल ज़्यादा आएगा, और कम कीजिएगा तो कम आएगा। गाइज, एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है डायमेंशंस रेफ्रिजरेटर का, ठीक है ना। सपोज आप एक बड़ा रेफ्रिजरेटर लेके आ गए और देख रहे घर में उतना जगह ही नहीं है रखने का, ठीक है ना। रेफ्रिजरेटर खुलता है तो और जगह भी लेता है, तो आपको हर एक रेफ्रिजरेटर का डायमेंशंस भी देख लेना है, और मैं सब में लिख दूंगा तो आप देख लीजिएगा। ये रेफ्रिजरेटर में है नॉन कन्वर्टेबल मोड। अब आप सोच रहे होंगे ये क्या है कन्वर्टेबल, नॉन कन्वर्टेबल। सो एकदम सिंपल भाषा में समझाऊंगा, ध्यान से सुनिएगा। एक होता है रेफ्रिजरेटर, उसमें दो सेक्शन होते हैं, एक होता है फ्रीजर और दूसरा होता है फ्रिज, ठीक है ना। सो अगर ये फ्रीजर फ्रिज बन जाए तो उसे बोलेंगे कन्वर्टेबल मोड, ठीक है। और वही ये फ्रिज अगर फ्रीजर बन जाए तो ये भी बोलेगा कन्वर्टेबल। ऐसे कंपनी बहुत सारे कन्वर्टेबल मोड्स निकालते हैं, 3-in-1, 8-in-1 कन्वर्टेबल मोड्स, ठीक है ना। लेकिन मेन बात यहाँ पर ये है ना, क्या आपको दरकार है उसका। ये डिसीजन लेने के लिए ना आपको सोचना होगा कि साल में आपको कुछ पल ऐसे लगते हैं क्या, लाइक कोई फेस्टिवल में, कि नहीं मुझे ये जो फ्रीज़र का सेक्शन है ये मुझे उतना रिक्वायरमेंट नहीं है, इससे अगर फ्रिज होता तो अच्छा होता, तब आपको वो कन्वर्टेबल रेफ्रिजरेटर लेना चाहिए, ठीक है ना। इसमें मिलता है आपको इन्वर्टर कंप्रेसर, बट जब आप LG के वेबसाइट या अमेजोन या फ्लिपकार्ट पे देखिएगा ना, तब लिखा रहेगा स्मार्ट इन्वर्टर टेक्नोलॉजी या फिर स्मार्ट इन्वर्टर कंप्रेसर, ठीक है ना। और ऐसे ही सैमसंग का भी कुछ अलग नाम दिखेगा, वर्लपूल वालों का भी कुछ अलग नाम दिखेगा। तो क्या ये अलग अलग टेक्नोलॉजी है? नहीं, बिल्कुल नहीं, ये बस आपको अट्रैक्ट करने का एक तरीका है, ठीक है ना। इन्वर्टर कंप्रेसर सब में सेम होते हैं, कोई ऐसा नहीं है कि जो कम बिजली खाएगा, ऐसा नहीं, सब सेम होते हैं, ठीक है ना। तो इसके मार्केटिंग ट्रिक में नहीं फंसना आपको। इसमें फिर ऑटो डीफ्रॉस्टिंग मिलता है। देखिए 25,000 के बजट रेंज में ना जो डबल डोर रेफ्रिजरेटर है सब में ऑटो डीफ्रॉस्टिंग मिलता है। और जिन लोगों को पता नहीं है क्या होता है ऑटो डीफ्रॉस्टिंग, जो फ्रीजर सेक्शन होता है ना, उसमें आइस को बिल्डअप नहीं होने देता है साइड में, ठीक है ना। अगर आप पुराने टाइम को याद कीजिएगा, जब सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर होता था तो उसमें फ्रीजर में पूरा बर्फ जम जाता था साइड साइड में। इसमें वो नहीं होगा। इसका वोल्टेज रेंज है 100 वोल्ट से लेकर 310 वोल्ट तक। तब आप सोच रहे होंगे तब स्टेबलाइजर आपको ज़रूरत है कि नहीं, तो अभी बताता हूँ। देखिए, अगर आपके एरिया में ना बहुत ज़्यादा वोल्टेज अप एंड डाउन होते रहता है रेगुलरली, तब आप एक स्टेबलाइजर एक्सटर्नल लगा लीजिएगा ना तो अच्छा रहेगा। और हल्का फुल्का कभी कभी हो जाता है, तब कोई ज़रूरत नहीं है। अभी के रेफ्रिजरेटर बहुत ये सब स्टेबलाइज कर देते हैं वोल्टेज को। इन्वर्टर कंपेटेबल है, इसका मतलब ये है ना कि आपके घर में जो इन्वर्टर है ना, उससे रेफ्रिजरेटर चल जाएगा। और ये बस इसी रेफ्रिजरेटर में नहीं होता, ये ऑलमोस्ट हर रेफ्रिजरेटर में होता है, ठीक है ना। तो देख रहे हैं ना ब्रांड्स कैसे छोटे मोटे फीचर्स को बढ़ा चढ़ा के बताने का कोशिश कर रहे हैं, समझ रहे ना। तो मैं आपको सब कुछ बता दूंगा। इसमें लॉक सिस्टम मिलता है, 3 टफ एंड ग्लास सेल्स मिलते हैं। ये टफ एंड ग्लास सेल्स है, ये बहुत मजबूत होते हैं, ठीक है। देन इसमें मिलता है एंटी बैक्टीरियल गैस्केट। ये ना रेफ्रिजरेटर के डोर के साइड में होते हैं, ठीक है ना। यही होते हैं जो रेफ्रिजरेटर को पूरा सील कर देते हैं। ये मैं फोटो या फिर वीडियो चला दे रहा हूँ जिससे आप समझ जाइए क्या है। इसका बैक क्लीन मिलता है। देन इसमें मिलता है डोर कूलिंग टेक्नोलॉजी, जो कि अच्छा है। ये बाकी सब रेफ्रिजरेटर में नहीं मिलता है, क्योंकि ये LG का खुद का पेटेंट टेक्नोलॉजी है, ठीक है ना। ये ऐसा जगह पे हवा निकलता है ना, जिससे कि अच्छा से सर्कुलेशन होता है रेफ्रिजरेटर में, जिससे खाना और फ्रेश रहता है लॉन्ग टाइम तक। ये वाला ना अच्छा फीचर है। देन स्मार्ट डायग्नोसिस का फीचर है, ऐसा LG बोलता है इस रेफ्रिजरेटर में। ये स्मार्ट डायग्नोसिस क्या है, इसका फीचर ये है ना कि अगर रेफ्रिजरेटर में कुछ भी प्रॉब्लम होगा ना, तो ये आप अपने फ़ोन से कनेक्ट करके पता कर लेंगे एक एरर कोड, जिससे कि आप सर्विस सेंटर में देंगे तो बहुत जल्दी सॉल्व होगा प्रॉब्लम। देन मल्टी एयर फ्लो मिलता है, कि भाई हवा अच्छे से सर्कुलेट करेगा। तो ये वो एकदम धांसू फीचर नहीं है, सारा रेफ्रिजरेटर का फीचर है, ठीक है ना। देन इसमें मूवेबल आइस मेकर है, ठीक है ना, उसे आप कहीं भी रख सकते हैं। देन इसका स्टोरेज मैनेजमेंट जो है ना, मुझे ओके लगा, बहुत अच्छा भी नहीं लगा, बहुत ख़राब भी नहीं लगा। इसका बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छा है। वारंटी पैकेज की बात करें तो 1 ईयर का कंप्रिहेंसिव वारंटी मिलता है एंड 10 ईयर्स का वारंटी मिलता है इन्वर्टर कंप्रेसर पे। ओवरऑल रिव्यू इसका अच्छा रहा। प्राइस जस्टिफिकेशन की बात करें तो करेंटली इसका प्राइस चल रहा है 25,990 रुपी, लेकिन प्राइस अप एंड डाउन होते रहते हैं और इसका प्राइस 25,000 के नीचे ही जाता रहता है, ठीक है ना।
और हाँ, कैशबैक ऑफर है ना, टेक वीडियो का लगाइए और प्राइस कम कर लीजिए। अब इसके प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस करते हैं। प्रोज में ये ना बहुत अच्छा रेफ्रिजरेटर है। रेफ्रिजरेटर का जो मेन काम है अच्छे से फ्रिज को ठंडा करना, फूड को फ्रेश रखना, फ्रीजर अच्छे से काम करना, वो ये अच्छे से करता है, ठीक है। और हाँ, इस LG ब्रांड है ना, इसका सर्विस बहुत वाइड रहता है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। देन कॉन्स की बात करें तो इसमें मुझे कोई कॉन नहीं लगा। अगर आपको कन्वर्टेबल मोड वाला LG का रेफ्रिजरेटर चाहिए तो इसी का एक भाई आता है, बड़ा भाई, जिसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, ठीक है ना, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे भी आप ले सकते हैं। गाइज, आपको मैं एक चीज़ के लिए ना अवेयर करता हूँ, आप चाहे कोई भी रेफ्रिजरेटर लें, जब आपको डिलीवरी मिले ना तो एकदम अच्छे से चेक कर लीजिए कि कहीं डेंट नहीं है, कहीं मुड़ा हुआ तो नहीं है, कहीं टूटा हुआ तो नहीं है ना, ठीक है ना। हो सकता है डिलीवरी में टूट सकता है, तो आप फिर रिप्लेसमेंट अप्लाई कर सकते हैं। सो ये अच्छे से आप देख लीजिएगा। सेकेंड नंबर पे आता है सैमसंग का रेफ्रिजरेटर। 3 स्टार इसका स्टार रेटिंग है। कैपेसिटी है 236 लीटर, जिसमें फ्रीजर कैपेसिटी है 53 लीटर एंड फ्रिज का कैपेसिटी है 183 लीटर। इसका पर ईयर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है 229 यूनिट्स। ये नॉन कन्वर्टेबल है। इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ आता है, जो कि सैमसंग इसे बोलता है डिजिटल इन्वर्टर कंप्रेसर। जैसे कि मैंने आपको बोला था, ये एक मार्केटिंग ट्रिक है, जस्ट दैट्स इट। देन इसमें ऑटो डिफ्रॉस्टिंग तो मिलता ही है। इसका वोल्टेज रेंज है 100 वोल्ट से लेकर 300 वोल्ट तक। देन ये इन्वर्टर कंपेटेबल तो रहेगा ही ऑब्वियसली, ये सब कॉमन फीचर है। देन इसमें लॉक जो है ना नहीं मिलता है, ठीक है ना, इसमें आप कुछ लॉक नहीं कर सकते हैं रेफ्रिजरेटर को। देन 3 टफन ग्लास शेल्फ के साथ आता है। देन एंटी बैक्टीरियल गैस्केट तो मिलता ही है। इसका जो बैक है ना वो क्लीन नहीं है, ध्यान में रखिएगा। देन मूवेबल आइस मेकर है। देन इसका स्टोरेज मैनेजमेंट ना मुझे अच्छा लगा बहुत। देन इसमें अगर अच्छे फीचर्स की बात करें ना तो इसमें कूल पैक फीचर मिलता है। ये क्या है ना, ये फ्रीज़र में रहता है, ये ठंडी को रिटेन करके रखता है। जब लाइन कट जाएगा, फ्रिज में लाइन नहीं आएगा तो क्या होगा, ये रिलीज़ करेगा, जिससे कि फ्रीज़र में ठंडा थोड़ा देर तक बना रहेगा, जो कि अच्छी बात है, समझे। देन इसमें मिलता है फ्रेश रूम। वो क्या है ना, उसमें आप दूध, पनीर, चीज़ वो सब रख सकते हैं, ठीक है ना, सेपरेटली। जैसे मान लीजिए बार बार आप फ्रिज खोल रहे हैं, बंद कर रहे हैं, तो ठीक है आप कीजिए, लेकिन जो वो डेयरी प्रोडक्ट्स है वो तो सील रहेंगे। तो ये फ्रेश रूम वाला फीचर अच्छा है। देन इजी स्लाइड सेल्फ है। ये ना आप ऐसे करके टानिएगा ना तो वो जो सेल्फ है वो बाहर आ जाएगा थोड़ा, तो आप मान लीजिए अंदर में कुछ रखे हैं तो उसको पिक करना आसान होगा, ठीक है। देन 15 डेज ऑफ फ्रेश फूड ये लोग बोलते हैं, बट मैं आपको एक रियलिटी बताता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। बहुत सारा ब्रांड बोलते हैं कि मेरा 30 दिन तक खाना फ्रेश रहेगा, 15 दिन तक, बट एक्चुअली में ऐसा नहीं है। आप अपने खाने को 2 से 3 दिन मैक्सिमम, ठीक है ना, जो कुक्ड हुआ फूड 2 से 3 दिन रखिएगा तो सही है, उसके बाद आप तब खा सकते हैं। और वही जो साग सब्जी वो सब रहता है उसको आप 4 से 5 दिन, 6 दिन, 1 हफ्ता भी रख सकते हैं। बट ये जो क्लेम करते हैं ना 15 दिन, 30 दिन, ये सब मार्केटिंग ट्रिक है, एक्चुअली में ऐसा नहीं होता। देन डिओड्राइजिंग फिल्टर मिलता है। ये क्या करता है ना कि फ्रिज का जो एटमॉस्फेयर है उसे फ्रेश रखता है, और ये काम हर एक रेफ्रिजरेटर करता है, ठीक है। और इसमें और एक ये लोग हाईलाइट किए हैं ऑल राउंड कूलिंग, ये तो सब करते हैं भाई, ठीक है। जो स्पेशल फीचर्स था मैंने आपको बता दिया, जो मार्केटिंग ट्रिक थे वो भी बता दिया। सो अब मैं आपको बताता हूँ इसका बिल्ड क्वालिटी कैसा है। इसका बिल्ड क्वालिटी अच्छा है, बहुत अच्छा है। देन वारंटी पैकेज मिलता है इसमें, 1 ईयर का कंप्रेहेंसिव वारंटी, देन 20 ईयर्स का वारंटी मिलता है कंप्रेसर, इन्वर्टर कंप्रेसर पे, जो कि बहुत अच्छी बात है। ओवरऑल रिव्यू इसका बहुत अच्छा रहा। प्राइस जस्टिफिकेशन में बात करते हैं अब। इसका प्राइस है 25,490 रुपी, जो कि बोलूँगा रीजनेबल रेट है। रेट अप एंड डाउन हो सकते हैं, ये बात ध्यान में रखिएगा। और हाँ, टेक बे कैशबैक ऑफर है ना, दाम को आप थोड़ा कम करने के लिए, सो कैशबैक का एंजॉय कीजिएगा। अब इसके प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस करते हैं। प्रोज में जो कि मैंने आपको इतना फीचर्स बताया, उसमें जैसे था कूल पैक, देन इजी स्लाइड सेल्फ, देन फ्रेश रूम, समझे ना। ओवरऑल ये जो रेफ्रिजरेटर है ना अच्छा फंक्शन करता है। जो मेन काम है इसका अच्छे से ठंडा करना, फूड को फ्रेश रखना, वो अपने अच्छे से करता है। इसका सर्विस भी बहुत वाइड है, जो कि अच्छी बात है, सैमसंग है। देन इसका स्टोरेज मैनेजमेंट मुझे अच्छा लगा। कॉन्स की बात करें ना तो इसमें एक छोटा सा कॉन ये है कि इसका जो बैक है वो क्लीन नहीं है, कॉइल्स है। सो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको लेना है कि नहीं। और एक बात, सैमसंग का एक बड़ा भाई आता है जो कि कन्वर्टेबल मोड के साथ आता है। अगर आपको उसका रिक्वायरमेंट है
तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। सारे फीचर्स ऑलमोस्ट सेम है, बस वो कन्वर्टेबल है, ठीक है ना। थर्ड नंबर पे आता है वर्लपूल का रेफ्रिजरेटर। 3 स्टार रेटिंग के साथ आता है। कैपेसिटी इसका 235 लीटर है, जिसमें फ्रीजर कैपेसिटी है 56 लीटर एंड फ्रिज का कैपेसिटी है 179 लीटर। इसका पर ईयर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है 215 यूनिट्स। देन ये कन्वर्टेबल मोड के साथ आता है, जो कि अच्छी बात है। देन इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ आता है। ऑटो डिफ्रॉस्टिंग इसमें है। वोल्टेज रेंज है इसका 160 वोल्ट से लेकर 300 वोल्ट तक। ये इन्वर्टर कंपेटेबल भी है। इसमें आपको लॉक सिस्टम नहीं मिलता, आप अपने रेफ्रिजरेटर को लॉक नहीं कर सकते। देन 3 टफन ग्लास शेल्फ्स मिलते हैं। एंटी बैक्टीरियल गैस्केट तो मिलता ही है और इसका बैक क्लीन है। इसका स्टोरेज मैनेजमेंट की बात करें तो मुझे अच्छा लगा बहुत। देन इसमें कूल पैड मिलता है। देन 15 डेज ऑफ फ्रेश फूड ये लोग क्लेम करते हैं, बट जो कि मैंने आपको बोला कि उतना कुछ नहीं, इग्नोर कर दीजिएगा आप। देन इसमें ऑल राउंड कूलिंग मिलता है। देन हनी कॉम क्रिस्पर कवर है। देन जियो लाइट सुप्रीमेसी एंड माइक्रो ब्लॉक टेक्नोलॉजी है। वाह, आपको ये सब नाम सुन के बहुत अच्छा लग रहा होगा ना, कितना अच्छा टेक्नोलॉजी इसमें भर के दिया है वर्लपूल ने। बट एक्चुअल में ये सब मार्केटिंग ट्रिक है, ठीक है ना। उतना इस सब पे आपको ध्यान नहीं देना है। गाइज, इस वीडियो में मैं बहुत से पॉइंट्स कवर कर रहा हूँ जो कि इंपॉर्टेंट है, और मार्केटिंग ट्रिक्स भी कवर कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये वीडियो देखने के बाद आप अमेजोन या फ्लिपकार्ट पे जाइएगा, देखिएगा, फिर वहाँ पे आपको कुछ रेफ्रिजरेटर में ना कुछ न्यू फीचर्स दिखेंगे जिसके बारे में मैंने बात नहीं किया है। तो आप बोलेंगे अरे टेक बेरी ने इसके बारे में बताया नहीं। सो इसलिए नहीं बताया क्योंकि ब्रांड्स वही बात को, छोटा सा बात को बढ़ा चढ़ा के बताएंगे, तो उसके बारे में बात करूँगा तो टाइम वेस्ट है ना। सो वो सबका आप इग्नोर कर दीजिएगा। इसका बिल्ड क्वालिटी अच्छा है। वारंटी पैकेज की बात करें तो 1 ईयर कंप्रिहेंसिव वारंटी एंड 9 ईयर का वारंटी मिलता है कंप्रेसर पे। ओवरऑल रिव्यू इसका ओके रहा, ठीक है ना। प्राइस जस्टिफिकेशन की बात करें तो करंटली इसका प्राइस चल रहा है 25,490 रुपीज़, जो कि रीजनेबल रेट है। और टेकबेरी का कैशबैक ऑफर है ना प्राइस कम करने के लिए। अब इसके प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस करते हैं। प्रोज में ये कन्वर्टेबल रेफ्रिजरेटर है, जो कि इस बजट रेंज में कन्वर्टेबल रेफ्रिजरेटर ये लोग दे रहे हैं, जो कि अच्छी बात है। देन इसका स्टोरेज मैनेजमेंट भी मुझे अच्छा लगा। कौन सी बात करें तो सर्विस में थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। वर्लपूल का सर्विस अब डिपेंड करता है कि आप कहाँ रहते हैं। अगर सर्विस सेंटर पास में होगा तो सही ठीक ठाक मिल जाएगा, और दूर में रहेगा तो थोड़ा प्रॉब्लम आ सकता है। वर्लपूल का ना और एक रेफ्रिजरेटर है जो कि नॉन कन्वर्टेबल है, और उसमें डिफरेंस क्या है, उसका प्राइस अराउंड 22,000 रुपीज़ है। वो भी अच्छा रेफ्रिजरेटर है, उसे भी आप कंसीडर कर सकते हैं। उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फोर्थ नंबर पे आता है हायर का रेफ्रिजरेटर। 3 स्टार रेटिंग के साथ आता है। इसका कैपेसिटी है 237 लीटर, जिसमें फ्रीजर कैपेसिटी है 66 लीटर एंड फ्रिज का कैपेसिटी है 171 लीटर। इसका पर ईयर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है 236 यूनिट। ये कन्वर्टेबल है, और वो भी 8-in-1 कन्वर्टेबल मोड के साथ आता है, जो कि बहुत अच्छी बात है। देन इन्वर्टर कंप्रेसर तो इसमें मिलता ही है। ऑटो डिफ्रॉस्टिंग भी है। इसका वोल्टेज रेंज है 160 वोल्ट से लेकर 270 वोल्ट। देन ये इन्वर्टर कंपेटेबल भी है। इसमें आपको लॉक सिस्टम नहीं मिलता है। देन 3 टफन ग्लास शेल्फ के साथ आता है। एंटी बैक्टीरियल गैस्केट तो मिलता ही है। इसका बैक क्लीन है। स्टोरेज मैनेजमेंट मुझे इसका अच्छा लगा। देन इसमें एक फीचर है टर्बो आइसिंग टेक्नोलॉजी, जो कि बोलते हैं कि आइस बहुत जल्दी बना देगा, वो सभी में होता है। देन सबसे इंपॉर्टेंट इसमें फीचर पता है क्या है? इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है कि झुकना मत, ठीक है ना। इसमें है ये बॉटम माउंटेड रेफ्रिजरेटर है, ठीक है ना। इसमें फ्रीजर नीचे है, जैसे कि आप देख सकते हैं, फ्रीजर नीचे है एंड फ्रिज ऊपर है। तो ये कॉन्सेप्ट ना मुझे बहुत पसंद है। एक्चुअली ये बहुत अच्छा आइडिया है। अब इसका बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो इसका बिल्ड क्वालिटी अच्छा है। देन वारंटी मिलता है वही 1 ईयर कंप्रिहेंसिव वारंटी एंड 10 ईयर्स का वारंटी मिलता है कंप्रेसर पे। देन ओवरऑल रिव्यू इसका अच्छा रहा। प्राइस जस्टिफिकेशन की बात करें तो करंटली इसका प्राइस चल रहा है 24,990 रुपीज़, जो कि ऑब्वियसली रीजनेबल रेट है। और टेकबेरी का कैशबैक ऑफर है ना, लगाइए और दाम कम कर लीजिए। अब इसके प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस करते हैं। प्रोज में इसका सबसे बड़ा प्रो है कि ये बॉटम माउंट रेफ्रिजरेटर है, जो कि बहुत सही है। इसका कॉन्सेप्ट बहुत सही है। देन 8-in-1 कन्वर्टेबल मोड्स के साथ आता है। इतने सारे कन्वर्टेबल मोड्स ना कोई और रेफ्रिजरेटर नहीं देता है इस प्राइस रेंज में, जो कि यूनिक बात है। कॉन्स की बात करें
तो यही थोड़ा सर्विस का दिक्कत आ सकता है, हायर का उतना सर्विस वाइड स्प्रेड नहीं है। 5th नंबर पे आता है गोदरेज का रेफ्रिजरेटर, 3 स्टार रेटिंग के साथ आता है। इसका कैपेसिटी है 223 लीटर, जिसमें फ्रीजर कैपेसिटी है 50 लीटर एंड फ्रीजर कैपेसिटी है 173 लीटर। इसका पर ईयर इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है 229 यूनिट। और ये रेफ्रिजरेटर ना कन्वर्टेबल नहीं है, बट ये लोग आपको ट्रिक कर रहे हैं। इसका एडवर्टीजमेंट देखिए, फ्रीजर कन्वर्टेबल, बस फ्रीजर में टेम्परेचर थोड़ा अप एंड डाउन होगा, उसे ये कन्वर्टेबल बोल रहे हैं। सो जो लोग उतना ध्यान नहीं देंगे ना, तो वो सोचेंगे अरे ये तो कन्वर्टेबल है, चलो ले लेते हैं। तो ये एक ये लोग का ट्रिक था, ठीक है ना। देन इन्वर्टर कंप्रेसर तो है ही, ऑटो डिफ्रॉस्टिंग भी मिलता है। इन्वर्टर कॉम्पेटेबल है, इसमें लॉक सिस्टम नहीं मिलता है। 3 टफन ग्लास शेल्फ्स के साथ आता है। एंटी बैक्टीरियल गैस्केट तो मिलता ही है। इसका बैग क्लीन है। स्टोरेज मैनेजमेंट की बात करें तो ये मुझे ओके लगा। और इसका जो एक्स्ट्रा फीचर्स है कि इसमें आप खाना रख दीजिएगा ना, साग सब्जी रख दीजिएगा तो 30 दिन तक एकदम फ्रेश रहेगा, बट ऐसा नहीं होता है, जो कि मैंने आपको बताया है। द नैनो शील्ड टेक्नोलॉजी है कि ये एकदम शील्ड बना के रखेगा, सब बकवास वो सब उतना नहीं होता है। रेफ्रिजरेटर है, कॉमन सब फीचर्स वो सब में होते हैं। इसका बिल्ड क्वालिटी अच्छा है। वारंटी पैकेज की बात करें तो 1 ईयर का कंप्रेहेंसिव वारंटी मिलता है, 10 ईयर्स का वही कंप्रेसर पर मिलता है वारंटी। ओवरऑल रिव्यू इसका ओके रहा है। प्राइस जस्टिफिकेशन की बात करें तो करेंटली इसका प्राइस चल रहा है 22,490 रुपी, जो कि बहुत कंपेयर टू अदर्स बहुत कम है, रिजनेबल रेट है। और टेकबेरी का ऑफर है ना, और थोड़ा रेट कम करने के लिए। अब इसके प्रोज एंड कॉन्स डिस्कस करते हैं। तो प्रोज में इसका ये है ना कि ये कम दाम में है, ठीक है ना, कंपेयर टू अदर्स जो 25,000 रुपये का रेंज में है, ये लोग 22,000 का अराउंड का रेंज में दे रहे हैं, जो कि रीजनेबल है बहुत, ठीक है। और कॉन्स की बात करें तो इसका सर्विस उतना वाइड स्प्रेड नहीं रहता है, ठीक है ना, उतना अच्छा सर्विस नहीं मिलता है। और ये फॉल्स मार्केटिंग भी किया है, फ्रीजरों को कन्वर्टेबल बोल रहे हैं, तो ये एक मुझे ख़राब बात लगा। सो गाइज बहुत बहुत मैं करके वीडियो बनाता हूँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और टेकबेरी कैशबैक ऑफर का मजे उठाइए। मिलता हूँ दूसरे वीडियो में, बाय बाय।